अभी सितंबर 2025 में पंजाब में आई भयंकर बाढ़ के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा। पंजाब एक मैदानी इलाका है, उसके बावजूद भी पंजाब में बाढ़ क्यों आई, इसके पीछे के कारण क्या आपको पता है? पंजाब में 3 नदियां बहती है, मुख्य रूप से सतलज, ब्यास और रावी। ये नदियां पहाड़ी इलाकों से आती हैं और इस बार पहाड़ी इलाकों में भयंकर बारिश होने की वजह से पंजाब के जितने भी बांध हैं वो पानी से लबालब भर गए। खतरे के स्तर से ऊपर जाने के बाद इंजीनियरों ने इनके गेट खोल दिए। इसकी वजह से एक्सेस ऑफ वाटर पंजाब में ज्यादा हो गया। इस वजह से पंजाब में भयंकर बाढ़ देखने को मिली। ऐसा नहीं है कि पंजाब में बाढ़ के सिर्फ और सिर्फ प्राकृतिक कारण थे, नगरों में जल निकास प्रणाली भी दुरुस्त नहीं थी। इस वजह से भी ये बाढ़ विकराल रूप ले चुकी है। दुख की इस घड़ी में हम सभी भारतवासी पंजाब के साथ हैं। पंजाब वो राज्य है जो प्रति हेक्टेयर सबसे ज्यादा अनाज का उत्पादन